हेलो दोस्तों, मेरा नाम रविंद्र कुमार और मैं पहले कनिष्ठ सहायक के पद पर रह चुका हूँ। और आज हम आपको जो वैकेंसी निकली थी 2023 में कनिष्ठ सहायक यानी कि जूनियर असिस्टेंट 5512 जो यूपीटीपीएससी द्वारा निकाली गई थी, इसमें बहुत सारे विभाग के अंतर्गत हैं वर्क करते हैं कनिष्ठ सहायक। इसका काम होता है लेटर राइटिंग, और जो भी विभाग में संचालित लेटर यानी कि पत्र बनते हैं और फाइलिंग होती है, उन सभी का काम कनिष्ठ सहायक यानी कि जो नॉर्मल भाषा में कहते हैं बाबू, तो इन्हीं का होता है। इसमें जैसे कि आप लोगों को पता है कि 2023 में यूपीटीपीएससी द्वारा 5512 वैकेंसी निकाली गई थी, जिनका पेपर अभी हो चुका है। पेपर होने के बाद अब रिजल्ट आएगा और रिजल्ट के बाद 10 गुना समथिंग इस टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे जो रिजल्ट में पास स्टूडेंट होंगे। अब इसमें जो टाइपिंग होती है वो दोनों होती है, हिंदी और इंग्लिश। हिंदी में आपको 25 वर्ड पर मिनट आपको क्वालिफाइंग नेचर होना चाहिए, और इंग्लिश में आपको 30 वर्ड पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए, तभी आप टाइपिंग में क्वालिफाई होंगे, अदरवाइज आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। अब इसकी आपको टाइपिंग कैसे करनी है इसके बारे में हम बताएंगे विस्तार से। जैसे टाइपिंग, अगर आप टाइपिंग शून्य स्तर से कर मतलब 0 स्तर से कर रहे हैं, या आपके पास टाइपिंग पहले से है, तो अगर 0 स्तर से है तो सबसे पहले आपको टाइपिंग कैसे करें, यानी कि पहले तो आपका पास एक लैपटॉप हो, या फिर आप किसी भी कोचिंग संस्थान का सहारा ले सकते हैं टाइपिंग लिए। आपका जैसे प्रैक्टिस करनी है तो पहले आप फिंगर यानी कि आपका कीबोर्ड पे फिंगर सेट हो, इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। कम से कम 1 मंथ के समथिंग आपको फिंगर सेट करने में लगता है। इसके बाद आप एक जो बुक के पैरा होते हैं यानी कि पूरा स्टोरी टाइप की होती है, उसको आप एक वर्ड में टाइप कर सकते हैं। फिर इसके बाद आप ऑनलाइन अगर प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ऑनलाइन प्रैक्टिस के लिए कई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, जैसे इंडिया टाइपिंग। इस पर बिल्कुल वैसा ही इंटरफेस होता है जैसे कि आप यूपीटीपीएससी की जो टाइपिंग देने जाएंगे वहाँ पे भी ऐसा ही इंटरफेस रहेगा। जैसे इसमें आपका सब शो होगा, जैसे कितना आपने वर्ड किया है 1 मिनट में, कितना टाइप किया है, कितनी आपने गलती की हैं, और कितनी आपकी एक्यूरेसी रही है। इसी प्रकार से बाबा टाइपिंग भी है, इस पर भी आपका वैसे इंटरफेस, इसमें दोनों होता है हिंदी और इंग्लिश। तो जिस पे आप हिंदी इंग्लिश आप पहले